हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कुक विद अफरा। आज हम बनाने वाले चिकन चीज़ कटलेट्स। चीज़ कटलेट बनाने के लिए हम कढ़ाई को गरम कर लेंगे और उसमें 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 टीस्पून मिर्ची का पेस्ट, अब हम इन सभी मसालों को धीमी आंच पर भून लेंगे जब तक कि इनसे इसकी जो रॉ स्मेल है वो चली ना जाए। देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें कटे हुए वेजिटेबल्स डालेंगे। वेजिटेबल्स हमने चॉप काट लिए थे। शिमला मिर्च, गाजर मैंने पीस कर लिया है, देखिए सब्जियों को हमने हल्का सौटे कर लिया है। इसमें हमें सब्जियों को पूरी तरह भी नहीं भुनना है। अब हम इसमें मैश किया हुआ चिकन डालेंगे और इसे भी 1-2 मिनट हम इसमें भून लेंगे। देखिए ये सब अच्छे से फ्राई हुआ है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक से सब्जियों को ज़्यादा पानी छूटता है, इसलिए हमने सबसे एंड में नमक ऐड किया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे। जो कटलेट की सब्ज़ी हमने तैयार की है उसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। अब सब्ज़ी अच्छे से ठंडी हुई है। अब हम इसमें डालेंगे मैश किए हुए आलू। हमने 5 आलूओं को बॉईल करके मैश कर लिया था। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया और 1/2 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। अभी हमें इन सभी चीजों को अच्छे से मिला लेना है। देखिए हमने इन सभी चीजों को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इससे कटलेट बनाएंगे। तो अब हम चीज कटलेट बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हमें इस तरह बना लेना है और इसमें हम चीज स्टफ करेंगे। देखिए इस तरह हम चीज कटलेट बना लेंगे। इसी तरह हमें सभी कटलेट्स को बना लेना है। देखिए हमने सभी चीज कटलेट्स इस तरह बना लिए हैं। अब हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो कोटिंग करने के लिए हमने मैदे को इस तरह पानी डालकर पतला कर लिया है। हमें यही कंसिस्टेंसी रखनी है। अब हम कटलेट्स को मैदे में डुबोएंगे। और फिर इसे ब्रेड क्रम्स में डालेंगे। इसी तरह हमें सभी कटलेट्स को अच्छे से कोटिंग करके लेना है। मैदे की कोटिंग से कटलेट्स बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी बनते हैं। इसी तरह हम सभी कटलेट्स बना लेंगे। देखिए हमारे चीज़ कटलेट की कितने अच्छे से कोटिंग हुई है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। चीज़ कटलेट फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम आंच पे रखेंगे और कटलेट्स फ्राई करके लेंगे। हमें कटलेट्स को ब्राउन करके लेना है।
देखिए कटलेट सब अच्छे से ब्राउन हुए हैं, तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। देखिए चीज़ कटलेट कितने अच्छे से बन के रेडी हुए हैं। आप इसे मायोनीज शेजवान चटनी के साथ खा सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।